हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। आज हम लोग जा रहे हैं यूनिवर्सल। हम आ चुके हैं हॉलीवुड के ला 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 लैंड में। और गली गली सीन नहीं है भाई, वो हॉलीवुड का। आप देख चुके हैं कि हम लोग ट्रांसफार्मर के जद्दोजहद में आ चुके हैं। पहले ये देखिए, रोलर कोस्टर सामने जा रहा है। ये गेम्स का सेक्शन है और आगे जुरासिक पार्क का गेट है। चलिए लेके चल रहे हैं आपको उधर। ये सामने देखिए जुरासिक पार्क लिखा हुआ है। अभी इसके अंदर जाएंगे तो कुछ ड्रैगन्स वगैरह देखने को मिले शायद। और वो ऊपर रोलर कोस्टर का ट्रैक है, ये छोटा रोलर कोस्टर था। अरे भैया एकदम नकली में था, खाली सा गर्दन जो होता तो उसकी आँख और पुतली सब एकदम बराबर हो रही थी। अच्छा खंड कर रहा है ये सामने देखिए एक राइड है, उसका नाम डायनासोरियम लिखा हुआ है। और ऊपर देखिए एक डायनासोर के शेप में बना है, उसके नीचे 2-3 बच्चे हैं उसके। आइए आपको डायनासोर दिखाते हैं। What's that hair there? She'll take it right off. I've seen that before, and it's not pretty. I know. If I move. Come on in. Yeah. You gave us good cheekbones there. Sorry? You gave us good cheekbones. Oh, that's right. Oh, there you go. She's grown quite a bit, Ty. I know, only 6 months. She's 12 kilos now. Yeah. She is quite a workout to carry around. Hi there. भैया All right, thank you so much. Thank you. Oh, look! She's not the same size as me. अब हम लोग जा रहे हैं मौत के मुंह में। जो ब्लैक वाली राइड दिख रही थी आप लोगों को, जिसमें उल्टा बैठाते हैं और हाँ, उसमें पैर आपका नीचे पूरा फ्री रहेगा और आप सीट पे बैठे रहेंगे। आइए देखते हैं कैसा रहता है। अभी हम लोग अपसाइड डाउन वाला रोलर कोस्टर लेके आ रहे हैं। इतना मज़ा आया, इतना ज़्यादा मज़ा आया ना। उसमें लेके जाके ऐसे बोले ऊपर लेके गया, फिर अचानक से नीचे लेके गया, फिर ले जाकर ऐसे हम लोग का पैर ऊपर था और हम लोग नीचे। एकदम
पूरा हाथ पैर पूरा एकदम कांपने लगा है। अभी आए हम लोग नीचे, बहुत मज़ा आया, बहुत ज़्यादा, बहुत क्रेजी एक्सपीरियंस था। ये खाना लिया हूँ और ये पड़ा है हम लोगों को $16 का। अब हम लोग जा रहे हैं फार फार अवे। ये देखिए ऊपर लिखा हुआ ना फार फार अवे। अंदर कैसल वगैरह है, मिनियंस लैंड है, डेस्पिकेबल मी का मतलब थीम बना हुआ है, काफ़ी कुछ है। चलिए अंदर देखते हैं क्या क्या देखने को अपने को मिल रहा है। वो ऊपर देखिए एक फेरी बनी है जिसका हाथ ऐसे ऊपर नीचे हो रहा है। ये सामने देखिए श्रेक का एक कैरेक्टर आ रहा है, इसका नाम तो मुझे नहीं पता, अगर आपको पता हो तो कमेंट करके बताइएगा। देखिए अभी इसके सामने लोग फ़ोटो वोटो खिंचाने के लिए आएंगे। क्या एक्टिंग कर रही है। ये यहाँ पे लाइन लगा के ऐसे फ़ोटो खिंचाने के लिए इसके पास लोग खड़े हैं और ये सबके साथ फ़ोटो खिंचा रहे हैं। वो दूसरे का नंबर देखिए उधर इस साइड पे लाइन लगी हुई है। सामने देखिए फन लैंड बना हुआ है और उस पर देखिए मिनियंस रखे हुए हैं, एक इधर है और 2-3 ऊपर हैं और किनारे किनारे ढेर सारे मिनियन। और ये पॉपकॉर्न की कार्ड है जिस पर लिखा है पॉप बनाना। ये देखिए कैसे डिजाइन बनाया हुआ है, 2-3 मिनियंस नीचे गिर रहे हैं और 2 उसको पकड़े हुए हैं। ये सामने ग्रू का घर है, जो मिनियंस देखा होगा उनको पता होगा, ये ग्रू एक कैरेक्टर रहता है उसका घर है। अभी हम लोग जस्ट इंटर किए मिनियंस वाली राइड के लिए। आइए आपको लेके चले अंदर, देखिए कैसे देखने को मिल रहा है। One moment. This is good. But tell the Fario, add more dynamite. I want a bigger boom. You didn't hear that. Anyway, yes, you will be turned into minions. Months ago, my chief scientist, Dr. Nafario, created a device that could turn everyday boring civilians like you into minions. At first, there were a few minor snags. And a few major snags. Although I kind of like that guy. And that guy. Oh, I love that guy. That guy really knows how to party. Don't worry, we have finally worked out all of the kinks, as far as you know. And now, you too can become a minion. Wow, look at that! I know, right? It's pretty spectacular. All right. What's up now? This one. Okay, before we begin your training, we need to do a routine body scan. Can't have you bringing any human germs into the lab. It's nothing serious, just some high-density lasers. They're very, very powerful.
It appears that some of you have not showered in like a week. Gross. Not naming names, but it's those guys. Lucky for you, I'm in a bit of a time crunch and I'm feeling generous. But you better shower when you get back to your hotel. And don't go right to the pool. As for the rest of you, if anyone's thinking of backing out, I warn you, I will hit you with my fart gun. Oh yes, I'm packing Pistola de Peo. What will it be, minions or farts? Minions or farts? Ignore them. Not now. Don't be scared of him. He's just a big, bald teddy bear. Yeah, and no way will he shoot you with a fart gun. Oh, no? Hey, it smells like banana. Crew, I was wondering if I could give you something. Oh, sure, sweetie, but can it wait? I'm really behind schedule. And I have to train these guys. Oh, can we help? What? Yeah, we can train him. Come on. Let me know. I do not think so. No, it's very technical. Come on. We've seen it done hundreds of times. Yeah, it's not like it's rocket science or even fourth grade science. Yeah, a trained monkey could do All it. right. Okay, future minions, the corals are going to handle your training. You people are so doomed. Oh, don't listen to her. Although she's usually right. Good luck, everyone. But, girl, wait. He's gone, Agnes. It's the anniversary of the day he adopted us. Do you think he forgot? Of course not. It'll be okay, Agnes. Come on, we have a job to do. Let's do this! Okay, everybody, see you in the lab. This is gonna be good. Stay in your row and quickly move down to the last seat. Each pod seats 4 guests per row. Let's go, people! ये देखिए मिनियंस का फाउंटेन बना है और इसमें आवाज़ भी आ रही है, ये सब आवाज़ कर रहे हैं और ये पिचकारी से पानी भी निकल रहा है कुछ बात। ये झूला वगैरह है। धीरे धीरे रात होने लगी है और सब लाइट्स जलना शुरू हो गई हैं। जब सारी लाइट्स जल जाती है ना तो बहुत ही प्यारा नज़ारा आएगा। अभी दिखाते हैं आपको, आगे चल के देखिएगा लाइट जब जलने के बाद कितना खूबसूरत लगता है। ये देखिए दूर से कैसल कितना प्यारा लग रहा है। अभी लाइट जल जाएगी तो और प्यारा लगेगा। ये बीच में से पानी की तरह झरना वगैरह बना है और ये सामने आपको एंशिएंट इजिप्ट वाला सेक्शन है जो मम्मी मिल रहा है। और ये देखिए रोलर कोस्टर आया, हम लोग इसी वाले पे बैठे थे। इस पे देखिए ऊपर हो जा रहा है पैर। वहीं पे कुछ विंटेज कार वगैरह रखी हुई है। ये वाइट कलर की है और ये ब्लैक, उसके आगे भी एक है और ये पीछे एक येलो कलर की थी।
बहुत ही यूनिक थी 2-3। इसका इंजन तो खुला हुआ है। ये वाली देखिए कितनी प्यारी लग रही है। यहाँ की जो वॉल्स है ना एकदम एस्थेटिक पेंट किए थे कि आप फोटो वगैरह खिंचा सकें, ऐसा मतलब डिजाइन में पेंट किए थे सब लोग। जैसा कि आप लोग देखिए सामने दोनों रोलर कोस्टर एक साथ आ गया है, जिसमें पैर ऊपर, ये वाला बहुत ही खतरनाक था ब्लैक वाला। ये रेड वाले में तो नीचे से पैर रखने के लिए सपोर्ट था। ये मेरा भाई गेम खेलने जा रहा है, देखिए। पैसा बर्बाद, पैसा बर्बाद कर दिया पूरा। अभी फिर से लिया है। दोनों। अब हम लोग इस वाले राइड पे जा रहे हैं, इसका नाम था एक्सेलरेटर करके। चलिए देखिए कैसा लगता है बैठने पे। 2-2 लोग बैठेंगे क्या? ये ऑप्टिमस प्राइम आ गया है। अभी इसके सामने लोग फोटो खिंचाएंगे और इसको चिढ़ाएंगे तो ये आपकी बेइज्जती भी करेगा, गुस्सा आ जाता है बार बार। Two look terrible together. You should both break up now. What? What has he got? What is that? अभी सारी लाइट्स देखिए जल चुकी हैं और बहुत ही प्यारा देखने से लग रहा है सब कुछ। ये झूला देखिए कितना प्यारा लग रहा है। दिन में भी इतना खूबसूरत लग रहा था, अभी लाइट जलने के बाद और ज़्यादा प्यारा लग रहा है सब कुछ हर तरफ। ये देखिए कंग फू पांडा के कैरेक्टर्स, यहाँ पे भी लोग लाइन लगा के देखिए ऐसे फोटो खिंचाएंगे यार। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं अभी हम लोग आ चुके हैं मिनियंस स्टोर में। यहाँ पे हर एक प्रोडक्ट मतलब मिनियंस से रिलेटेड है। कितने प्यारे प्यारे देखिए बने हुए हैं सब कुछ। अब हम लोग सब कुछ एक्सप्लोर करके वापस जा रहे हैं एग्ज़िट की तरफ। सब कुछ तो नहीं कर पाए होंगे, बहुत बड़ा था, एक दिन में एक्सप्लोर करना मतलब पॉसिबल ही नहीं है, इतना ज़्यादा बड़ा है। ये सामने देखिए कितना ही प्यारा नज़ारा लग रहा है एकदम। ढेर सारी लाइट लगाए हैं ये लोग, मतलब अलग ही तरह का खूबसूरती है यहाँ पे। ये गोल्डन पेड़ देखिए, ये देखिए पूरा रेलिंग के आसपास पूरा लाइट वगैरह लगा के। और ये जो पेड़ है ये रियल है और ये झाड़ियाँ ये सब कुछ रियल लगाए हुए ये लोग। जैसा कि मेरे पीछे आप लोगों को दिख रहा होगा यूनिवर्सल का बोर्ड, हम लोग घूम लिए हैं, अब जा रहे हैं घर। अब मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।